दोस्तों, आप कैसे हैं? हम भी अच्छे, उम्मीद करते हैं हम भी अच्छे। हम कर रहे हैं कुकिंग करने वाले। तो दोस्तों, हमने डिसाइड कर लिया है हम फिंगर फ्राइज बनाने वाले हैं। बातों बातों में फिंगर फ्राइज भी कट गए। अबे अबे तूने पहले तेरे को काटने नहीं आता। तूने क्यों करा? तूने पहले क्यों करा साले? अबे तेरे को काटने नहीं आता। अबे तेरे को काटने नहीं आता। अबे तेरे को नहीं आता। तेरे को नहीं आता। तेरे को नहीं आता। तेरे को नहीं आता। अबे हम हम तो आलू को छोड़ गए। आलू को तो कटे। अरे मछली काटते हैं। मार देगा। तो दोस्तों अभी हम फिंगर फ्राइज बनाने वाले। मुझे भी दे दे थोड़ा सा। मैं कर रहा हूँ ना मेरे को देना। तो गाइस, हमने जगह एक्सचेंज कर ली है। इसने ये थोड़ा सा गिर गया, पर मैंने शूट नहीं करा हुआ। तो गाइस, मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ, वो बिल्ली से खेल रहा है। तो दोस्तों अभी हम वहाँ पर हमारे फिंगर और यहाँ पर हम बिल्ली से खेल रहे हैं। इसका घर क्यों काट रहा है? ये देखो कितनी क्यूट है। तो दोस्तों अभी हमारी फिंगर फ्राइज बन गई है, वो भी सॉफ्ट। आप भी खाएंगे? खाओ लो। आप भी खाओगे? काला ये हमारी फिंगर फ्राइज है। तो हम फिंगर फ्राइज तरफ से इस व्लॉग को यहाँ पर ही छोड़ देते हैं, एंड करते थे। फिर दूसरे वीडियो में या व्लॉग में मिलेंगे। बाय बाय।